Hello everyone, my name is Arsh and a very warm welcome to all of you in this brand new app development course in which we are creating a VPN application in Flutter. And in the last video, humne VPN Gatekeys API ko call kiya tha and we get to know कि ये जो API है वो CSV data return करती है and actually CSV data हमारे लिए उतना useful नहीं है VPNs के लिए show कराने के लिए. So what we want is हम उस CSV data को JSON format में convert करना चाहते हैं and उसके बाद उस JSON format को हम लोग custom Dart object में create करेंगे जिससे हमारे लिए data show कराना easier हो because we can't deal with CSV. So actually if you have searched a little you will observe there is no direct way to convert CSV into JSON. हमें उसके अलावा कुछ extra efforts करने पड़ेंगे. So how we can do that? So actually वो API का जो भी का particular data है मैंने उसे open करके रखा है यहाँ पे. Okay, and you can say this is the data that we get when we call this API. It contains something called as asterisk VPN server. So it starts with an asterisk and end with an asterisk. Okay, if you observe it here, so below is also asterisk. So now first thing, we don't want these asterisks in between. Okay, ye CSV formats mein nahi hote. And another thing, yahan pe ek hash hai and uske baad actual data start ho raha hai. So what we want, jo bhi hume response aata hai na, usme se ye aage wala portion hum hata de aur hash ke baad wala portion le. And as well as we also remove this asterisk, so a little bit of formatting is needed. After that, it will be converted into a proper CSV format. Okay, so I have represented here. So actually a CSV format looks like this. Pehle ek header hota hai, fir ek comma, fir ek another header and comma. And next line pe uska data hota hai like name, test 1, test 2, test 3 and yahan pe comma se country, Japan, US, India and ping time. So this is a sample data. Okay, now what we want is sample data ko हमें एक्चुअली पहले ऐसे लिस्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा. सो फॉर दैट देयर इज़ अ पैकेज इन फ्लटर. सो यू कैन सर्च सी एस वी टू लिस्ट इन फ्लटर एंड यू विल गेट अ पैकेज कॉल्ड एज सी एस वी. सो यू कैन जस्ट सिंपली कॉपी इट एंड ओपन आर प्रोजेक्ट एंड इनसाइड दिस pubsec.yml सिंपली पेस्ट इट बिलो हियर. सो सिंपली कन्वर्टिंग सी एस वी डेटा टू लिस्ट. And after that, inside these APIs, actually हम उसे call करेंगे. So सबसे पहले जो भी हमारे पास actual में response आएगा ना ये body वाला, इसके अंदर से हमें कुछ चीज़ें remove करनी है. So simply here final CSV string, इसके अंदर हम लोग वो string रखेंगे जो actually हमें convert करनी है. And it will be response.body. डॉट सबसे पहले हमें हैश को separate करना चाहूँगा. So simply I can use a method called as split. Okay. एंड यहाँ पे मैं एक्चुअली वो पैटर्न बता सकता हूँ जिससे मुझे स्प्लिट करना है. सो यू कैन स्पेस यूज इट लाइक दिस. ओके, उसे जनरली लेट्स से अगर हेलो वर्ल्ड है मैं स्पेस देता हूँ देन हेलो अलग वर्ल्ड अलग एंड वी कैन यूज सेम हियर. सो आई कैन प्रोवाइड अ हैश हियर जिससे वो आगे का पोर्शन अलग एंड पीछे का अलग हो जाएगा. एंड इफ़ आई राइट सिंपली वन हियर विच मीन्स पीछे वाला जो पोर्शन है वो हमें मिल जाएगा इससे. इफ़ यू राइट जीरो देन यू विल गेट दिस स्टफ कॉल्ड एज VPN servers. If you write one, you will get the another data. So simply like this and dot and आखिर में मैं यहाँ पे एक replace को भी call करूँगा. So replace all. So जितने भी stars हो ना वो replace हो जाने चाहिए simply spaces से, nothing more than that. या spaces भी नहीं, empty string से. Okay, so इससे asterisk remove हो जाएगी and hash हट जाएगा जिससे हमें CSV string मिल जाएगी. Now to convert a CSV string to list, we can refer this package and you will see यहाँ पे one line का code है. Okay, so you can just copy this out and simply move to our codes and I'm gonna paste it below. And after that, instead of this your string, simply use CSV string and we need to import this package. So control dot and import it. And now this data, let me call it simply list. Okay, now this is a list of list dynamic. So जब हम CSV string को इस function के अंदर pass करते हैं CSV to list converter dot convert, it will convert this CSV data to a list of list. So actually यहाँ पे एक list start हो रही है और यहाँ पे वो end हो रही है एंड उसके अंदर वो उसे ऐसे लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा. नाउ इफ़ यू ऑब्जर्व ना, हमें सिर्फ एक ही हेडर की लिस्ट मिलेगी और एक्चुअली हमें इस लिस्ट को अभी जेसन में कन्वर्ट करना है. सो हाउ वी आर गोना डू इट, हम लोग पहले इस हेडर को सेपरेट कर देंगे एंड उसके बाद एक एक करके इन सबको कॉल करके लिस्ट में कन्वर्ट करेंगे. नाउ ये सुनने में अजीब लगता है, सो लेट इट डू बाय स्टेप. सो सिंपली हियर आई विल क्रिएट अनदर वेरिएबल कॉल्ड एज हेडर. ओके, जिसके अंदर ये हेडर वाला स्टफ होगा. सो एक्चुअली ये फर्स्ट आइटम ही होने वाली हमारी लिस्ट की. तो जो भी हमारी लिस्ट है उसकी जो भी जीरोथ इंडेक्स विच मीन्स फर्स्ट आइटम है वो हेडर के अंदर स्टोर करा लो.
ओके एंड आफ्टर डैट मैं यहाँ पे एक फॉर लूप का यूज़ करूँगा. सो फॉर एंड आई कैन यूज़ एक्चुअली मुझे यहाँ पे नॉर्मल फॉर लूप चाहिए. सो आई एम जस्ट यूजिंग आई इज़ इक्वल्स टू एंड ये स्टार्ट होनी चाहिए ज़ीरो से और इसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, ये होनी चाहिए जितने भी हेडर के अंदर आइटम्स हो. सो लेंथ ओके एंड यहाँ पे मुझे आई लेस देन इक्वल टू लिखना पड़ेगा या लेस देन लेंथ ओके लाइक दिस. एंड आफ्टर दैट सिंपली यहाँ पे प्लस प्लस आई, हम मुझे आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट भी करना पड़ेगा. एंड आफ्टर दैट वंस इट इज़ डन लेट मी कमेंट दिस लॉग. एंड आफ्टर दैट वंस इट इज़ डन एक्चुअली मुझे इसे जेसन में कन्वर्ट करना है. सो मुझे यहाँ पे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा, लेट मी कॉल इट फाइनल एंड टेम्प जेसन एंड इट विल बी जेसन डेटा ओके. विच मीन्स हम जेसन बनाने के लिए सिंपली दो कर्ली ब्रेसेस लिखते हैं, इसके अंदर भी इस डेटा को ऐड करते जाऊँगा. सो टेम्प जेसन डॉट एड ऑल एंड यहाँ पे हमें वो एंट्रीज मेंशन करनी पड़ेगी जो हमें ऐड करनी है. सो एक्चुअली व्हाट आई वांट इज ये जो भी हमारा पर्टिकुलर डेटा है ना, इसकी फर्स्ट एंट्री आए, फिर सेकेंड आए, फिर थर्ड आए. सो हाउ आई कैन अचीव इज आई कैन सिंपली राइट इट लाइक हेडर एंड इसके अंदर मैं आई की पोजीशन दे दूंगा तो मुझे वो फर्स्ट मिल जाएगी. एंड सिमिलरली आई वांट कि इसकी भी फर्स्ट एंट्री, सेकेंड एंट्री एंड थर्ड एंट्री आनी चाहिए. ओके नाउ फॉर नाउ हमारे जो जीरोथ इंडेक्स है वो हेडर का है एंड आफ्टर दैट ये जो भी हमारी लिस्ट है इसकी जो भी फर्स्ट आइटम है ना, लेट्स से मैं वो कंसिडर करता हूँ एंड यहाँ पे जो भी आई का डेटा है वो ऐड होना चाहिए. एंड वंस दिस स्टफ इज़ डन ना, जस्ट अबाउट वंस, मैं इसे एक बार प्रिंट कराना चाहूँगा. आई विल नॉट बी डूइंग मैनी टाइम्स, सो एक्चुअली मैं कर्ली ब्रेसेस यूज़ कर लेता हूँ आसपास लाइक दिस एंड ओनली वंस आई विल बी प्रिंटिंग दिस. सो जस्ट इसे ऊपर ले लेते यहाँ पे लॉग ओके. नहीं तो ये बहुत बार प्रिंट हो जाएगी, अराउंड 100 टाइम्स और हमें डेटा कन्फ्यूजिंग लगेगा. सो टेम्प जेसन डॉट टू स्ट्रिंग मैं जस्ट प्रिंट करा देता हूँ ओके. एंड एक्चुअली ये जो लॉग वाला स्टफ है मैं जस्ट बाहर ले लेता हूँ जैसे ये लिस्ट बन जाए एंड जस्ट मैं इसे प्रिंट करा के देखता हूँ. फॉर नाउ लेट्स रन द एप्लीकेशन. नाउ इफ़ आई क्लिक ऑन दिस ना यू विल सी हम लोग नेक्स्ट स्क्रीन में मूव हो जाते हैं एंड यहाँ पे एक्चुअली कुछ डेटा प्रिंट होना चाहिए. यू विल सी द डेटा इज प्रिंटेड एंड एक्चुअली ये सिर्फ एक का जेसन डेटा है ओके, इफ़ यू ऑब्जर्व इट हियर केयरफुली. सो ये ओपन वीपीएन कॉन्फ़िग फाइल का जो डेटा है ना वो काफ़ी बड़ा है, बट अपर यू कैन सी होस्ट नेम एंड सिंपली अ पब्लिक वीपीएन आईपी एंड दिस ओके. सो वी आर एबल टू कन्वर्ट दिस पर्टिकुलर लिस्ट सिंगल आइटम टू जेसन, बट ये थिंग हम लोग बहुत बार करना चाहेंगे. And another thing, this will not work for us, okay? Actually, मुझे इसका एक custom Dart object भी बनाना है. So what I am gonna do is, मुझे इसके आसपास double quotes भी चाहिए, okay? So what I am gonna do is, for now, मैं इसे JSON unquote की मदद से करने वाला हूँ. So what I can do is, simply control X, JSON unquote एक function है, इसके अंदर मैं इसे paste कर देता हूँ. And now if I just go back and come inside this screen, you will see यहाँ पे कुछ double quotes आ जाएंगे. सो जिससे मैं कस्टम डार्ट ऑब्जेक्ट काफ़ी इजीली बना लूँगा. सो इफ़ आई एम जस्ट मूव बिलो यू विल सी यहाँ पे डबल कोट्स है इस समय एंड इफ़ आई जस्ट गो अपर लाइक दिस ओके यहाँ पे डबल कोट्स आ गए. सो इफ़ आई जस्ट डबल टैप ऑन इट आई कैन जस्ट कॉपी दिस फ्रॉम हियर एंड इससे मैं कस्टम डार्ट ऑब्जेक्ट पहले बना लेता हूँ. सो जेसन टू डार्ट विथ नल सेफ्टी मैंने सर्च किया एंड आई गॉट दिस जेसन टू डार्ट डॉट इन एंड सिंपली इनसाइड दिस आई एम जस्ट पेस्टिंग दिस कोट्स ओके. एंड यहाँ पे हमें क्लास का नेम बताना पड़ता है जिसके लिए हम लोग ऑब्जेक्ट बना रहे हैं. सो आई एम जस्ट सिंपली कॉलिंग इट VPN बिकॉज ये एक सिंगल VPN की डिटेल कैरी करेगा. सो और आई कैन राइट इन स्मॉल लेटर टू एंड इफ आई जस्ट क्लिक ऑन दिस कन्वर्ट टू डार्ट ना इट इज़ शोइंग मी अ रॉन्ग JSON फॉर्मेट नाउ व्हाई. ओके एक्चुअली यहाँ पे उसने लॉग भी कॉपी कर लिया. सो आई नीड टू रिमूव दिस लॉग. अ JSON ऑब्जेक्ट स्टार्ट फ्रॉम अ कर्ली ब्रेसेस एंड एंड्स टू अ कर्ली ब्रेस. सो कन्वर्ट टू डार्ट एंड यू विल सी इसने मुझे एक क्लास बना के दे दी. एक्चुअली मुझे इस नेम को फिर से मॉडिफाई करना पड़ेगा एंड आई नीड टू क्रिएट ऑन इट एंड इट विल बी एंड आई कैन जस्ट कॉपी इट एंड इससे मुझे मेरा स्पेसिफिक डार्ट ऑब्जेक्ट मिल जाएगा. सारे कोर्स आउटो जनरेटेड, आई डिड नथिंग ओके. एंड आफ्टर दैट सिंपली हियर इनसाइड दिस मॉडल मैं एक नया मॉडल बनाऊंगा, न्यू फाइल, आई एम कॉलिंग इट VPN.dart ओके एंड मैं एक कोर्स पेस्ट कर दूंगा. नाउ व्हाट दिस मॉडल विल डू इज इसके अंदर दो फंक्शन हो गए, एक है टू JSON एक है फ्रॉम JSON. सो ये हमें JSON ऑब्जेक्ट से कस्टम डार्ट ऑब्जेक्ट बना के देगा
and it will be easier for us to work. And now it is suggesting me कि actually जो names है ना वो smaller letters से start होने चाहिए rather than capital letters. So मैं इन सबको convert करने वाला हूँ. So if you just click on it and press F2 ना, you can rename it. So I am just like this H host name, okay? Or I can do it like this too, host name. It will work, okay? So I have converted all the names to its smaller version. जिससे things थोड़ी सी easier and one more thing. ऐसा हो सकता है जो भी हमें डेटा मिल रहा है ना इसमें से कुछ डेटा मिसिंग हो, मे बी कभी कभी कोई डेटा एग्जिस्ट ना करे. सो व्हाट इफ होस्ट नेम डजेंट एग्जिस्ट, ओके ये वैल्यू अगर नल हुई तो इन दैट केस आई एम यूजिंग दिस डबल नल ऑपरेटर एंड आई वांट ये वैल्यू बाय डिफॉल्ट जो है एम्प्टी स्ट्रिंग होनी चाहिए. व्हाट इफ आईपी डजेंट एग्जिस्ट, ओके एंड इन दैट केस सिंपली अगेन एम्प्टी स्ट्रिंग. व्हाट इफ दिस कोड डजेंट एग्जिस्ट, ओके सो इन दैट केस हम एम्प्टी स्ट्रिंग की जगह पे एक इंटीजर दे सकते हैं बाय डिफॉल्ट 0. सेम गोज विद पिंग, ओके अगेन 0. नाउ यू विल सी मैंने बाकी के लिए भी चेंजेस कर लिए एक्सेप्ट आईपी के अंदर मैंने यहाँ पे .2 स्ट्रिंग लिखा है. नाउ व्हाई द रीज़न इज ये एक इंटीजर होगा. मैं चाहता हूँ कभी कभी ये नो ये कभी स्ट्रिंग भी मिलता है कभी इंटीजर भी मिलता है. इन दैट केस इट विल थ्रो एन एरर. सो दैट्स व्हाई ये जो भी हमारा पिंग टाइम है ना मैं इसे स्ट्रिंग करना ही प्रीफर कर लूँगा. सो आई एम कन्वर्टिंग इन टू स्ट्रिंग एंड इसके बाद टू स्ट्रिंग लिखने से वो स्ट्रिंग में हो जाएगा. नाउ वी हैव क्रिएटेड सक्सेसफुली दिस डार्ट मॉडल ऑल्सो. नाउ वी जस्ट नीड टू कन्वर्ट ऑल दिस डेटा इन टू दिस डार्ट ऑब्जेक्ट. सो हाउ वी आर गोना डू इट, सो इन साइड आर APIs. नाउ यहाँ पे हमने बाई डिफॉल्ट 1 का यूज़ किया था. नाउ वॉट वी वॉन्ट इसमें जितनी भी आइटम्स होना सबके लिए होना चाहिए एक्सेप्ट 0. सो मुझे एक और लूप लगानी पड़ेगी काइंड ऑफ नेस्टेड लूप. सो मैं जस्ट इसी लूप को यहाँ से कॉपी भी कर सकता हूँ इफ़ आई वॉन्ट, ओके. सो आई एम जस्ट कॉपिंग इट आउट एंड इसे इसके नीचे पेस्ट कर देता हूँ. एंड यहाँ पे लेट्स से अगर ऊपर वाली आई है देन मैं नीचे वाली को जे कर देता हूँ. मैं इस लाइन को रिमूव कर देता हूँ. सो जे, ओके जस्ट अनदर वेरिएबल नथिंग मोर देन दैट जे. एंड यहाँ पे जे प्लस प्लस एंड नाउ सिंस मैंने इसे जे कर दिया मुझे इस लास्ट ऑब्जेक्ट को जे करना पड़ेगा, ओके. एंड यहाँ पे जस्ट मुझे आई लिखना पड़ेगा. एंड वन मोर थिंग यहाँ पे मुझे आई की जो स्टार्टिंग वैल्यू वो 1 करनी पड़ेगी. सो एक्चुअली मैंने यहाँ पे एक नेस्टेड लूप का यूज़ किया है. नाउ यू माइट फाइंड इट डिफ़िकल्ट बट ट्रस्ट मी इस थिंग को करने में मैंने अराउंड 2 to 3 डेज का टाइम लिया था, ओके. सो यू विल ऑल्सो टेक सम टाइम, ओके. सो गिव योरसेल्फ सम टाइम. नाउ व्हाट वी वांट, जैसे एक जेसन का ऑब्जेक्ट बन जाता है हमें इस टेम्प जेसन को फिर से इनिशियलाइज करना पड़ेगा इसके अंदर, ओके. एंड वी आर नॉट गोना प्रिंट इट आउट लाइक दिस. हम चाहते हैं वो एक लिस्ट में ऐड हो जाए. सो मैं यहाँ पे एक फाइनल लिस्ट बना देता हूँ VPNs की, फाइनल. एंड आई एम कॉलिंग इट लिस्ट एंड आई एम राइटिंग इट हियर लाइक VPN. ये एक VPN की लिस्ट होगी एंड सिंपली इम्पोर्ट दैट VPN स्टफ एंड आफ्टर दैट सिंपली लिस्ट. एक्चुअली मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक लिस्ट बना ली है सो देयर विल बी एन इशू. सो मैं इसे कह लेता हूँ VPN लिस्ट, ओके. एंड आफ्टर दैट सिंपली इस VPN लिस्ट में उस आइटम को ऐड कर दो यहाँ पे इंस्टेड ऑफ प्रिंटिंग इट आउट, ओके. सो सिंपली VPN लिस्ट डॉट एड. एंड नाउ हाउ आई एड, जो भी मेरा जेसन डेटा है टेम्प जेसन इसे मुझे कन्वर्ट करना है VPN ऑब्जेक्ट में. सो सिंपली VPN डॉट फ्रॉम जेसन एंड मुझे इसे टेम्प जेसन देना पड़ेगा एंड इससे ये उसे पर्टिकुलर हमारे फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा. नाउ इट इज़ शोइंग मी एन एरर कि आप डायनेमिक को स्ट्रिंग डायनेमिक में पास नहीं कर सकते, ओके. नाउ हाउ कैन आई कैन रिमूव दिस एरर इज सिंपली मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एज मैप एंड इसके आसपास मैं स्पेसिफाई कर सकता हूँ स्ट्रिंग कॉमा डायनेमिक, ओके. एंड द एरर विल बी गॉन, ओके. नाउ इससे हमारी लिस्ट भी बन जाएगी. नाउ एट द वेरी एंड द वन लास्ट थिंग दैट आई विल डू इज मिस लिस्ट की फर्स्ट आइटम को प्रिंट करा लूँगा जिससे मुझे एक सैम्पल आइडिया आ जाएगा. कोई भी एक आइटम डॉट लेट्स से फर्स्ट डॉट एंड मैं इसके किसी एक पर्टिकुलर थिंग को प्रिंट करा लेता हूँ होस्ट नेम एंड दैट्स इट, ओके. आई विल गेट अ ओवरव्यू के लिस्ट का स्टफ वर्क कर रहा है या नहीं. सो लेट्स रीस्टार्ट द ऐप एंड सिंपली इनसाइड दिस एप्लीकेशन लेट्स ओपन आर टर्मिनल टू, ओके. एंड नाउ सिंपली चेंज लोकेशन एंड इट विल टेक सम टाइम अराउंड 4 to 5 seconds और समटाइम्स 10 seconds एंड इट इज शोइंग मी एन एरर, ओके. द एरर इज वेरी सिंपल, आप ऐसे सिंपली कन्वर्ट नहीं कर सकते. नाउ व्हाट वी कैन डू इज ये जो भी मैप का स्टफ है मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ एंड सिंपली हियर
मैं फाइनल की जगह पे इस मैप के स्टफ को मेंशन कर सकता हूँ एंड इट विल वर्क. और इफ़ यू वांट यहाँ पे डॉट टू स्ट्रिंग कॉल कर लेते जिससे हमें श्योर होगा ये स्ट्रिंग ही है हर बार. ओके एंड इफ आई जस्ट गो बैक एंड जस्ट क्लिक ऑन दिस वन. ओके जस्ट सिंपली ओपन आवर टर्मिनल एंड वेट फॉर द टाइम and public VPN 117. Similarly, we can print the other data too, and that's it. Okay, and you can go to my GitHub repo and copy this code, but I hope you got a little bit of this. Okay, we got the CSV data, we converted into list of lists, then JSON data, and then finally our custom VPN dart object. I hope you learned something from this video. Thank you for watching and bye bye.